Hey people, how are you? I hope that you guys are doing well. So in this video I'm going to tell you about how you can increase your speed in calculation क्योंकि देखो यार ऐसा है कि in any competitive examination आपको ना जो स्पीड जो है आपकी कैलकुलेशन की वो बहुत इंपॉर्टेंट होती है. एनी कॉम्पिटिटिव एग्जाम डेफिनेटली इंक्लूड्स योर एप्टीट्यूड. ठीक है, एप्टी भी बोलते हैं एप्टीट्यूड. फाइन, एप्टीट्यूड या फिर आप क्वांट भी बोल सकते हैं, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड बोलते हैं, या मैथमेटिक्स. मैं जनरली मैथमेटिक्स बोलना पसंद करता हूँ उसको. ठीक है, नाउ इन एनी एग्जामिनेशन यू हैव दिस ऑल इन वन, राइट? सो आपको यहाँ पर यू हैव टू टेक केयर ऑफ सम थिंग्स लाइक नाउ कैलकुलेशन विच इंक्लूड्स कैलकुलेशन को आपको अगर स्पीड करना है तो यू हैव टू टेक केयर ऑफ टू थिंग्स. दैट इज फर्स्ट स्पीड विथ एक्यूरेसी. नाउ ये याद रखना कि अगर आपकी स्पीड अच्छी है लेकिन एक्यूरेसी नहीं है, ठीक है, सो इट वोंट वर्क. देर इज नो नीड, राइट? लाइक देर इज नो पॉइंट कि आप स्पीडली सॉल्व कर रहे हैं लेकिन आपने आंसर ही गलत निकाला है. सो देर इज नो पॉइंट डूइंग दैट. अगेन स्पीड कम है, एक्यूरेसी अच्छी है तो भी कोई दैट विल ऑल्सो नॉट वर्क, राइट? वोंट वर्क. Why it won't work is because everyone can do, right? So competitive examination will not become competitive anymore if you get 1 hour to solve 10 questions. ठीक है, there is no point. So in that case, that is where accuracy with precision, rather accuracy with speed comes. ठीक है, you need to take care of both the things simultaneously. You have to be accurate at the same time your speed should be very fast. ठीक है, your speed should be very fast. Now how you are going to develop your speed? Now there are some prerequisites or some pre-requirements are there. सबसे पहले I've always urged people who want to increase their speed in calculation to learn tables, guys. Tables that is 1 to 20. ठीक है, it's must. If you are a mathematics student, if you want to solve mathematics, then tables are the first thing which you have to learn. Now there is a reason why we have been taught tables when we were in sixth or seventh standard, right? Second thing is squares. Now squares, guys, I'll tell you about myself. I know squares till 1 to 50, like 50 square tak ka aata hai mujhe. And third is your cubes. Now cubes you should be learned like 1 to 20, or you can do 1 to 10 तक भी कर सकते हैं आप. Fine, so that's the thing. Now you have to take care of these three things. Now calculation. Now what do you mean by calculation, guys? Calculation में क्या होता है? Calculation में आपकी चार चीज होती है: एडिशन, सबट्रैक्शन एंड कौन सा डिवीजन एंड मल्टीप्लिकेशन, राइट? फाइन, मल्टीप्लिकेशन. नाउ द मेजॉरिटी ऑफ द थिंग्स जो आती है वो आपके एडिशन और मल्टीप्लिकेशन में आती है. ठीक है, ना एडिशन और मल्टीप्लिकेशन हैज अ लॉट ऑफ वेटेज इन एनी ऑफ द कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन. Knowing the fact that addition or multiplication के लिए subtraction or division is not less important, it is also important. Now if you want to develop your calculation speed, then you must have to learn all the skills which is required to do all these four things. Now सबसे पहला देखो यार, मल्टीप्लिकेशन के लिए क्या करना है आपको? मल्टीप्लिकेशन के अगेन आई हैव टोल्ड यू 1 to 20 टेबल्स. ठीक है, 1 to 20 टेबल्स एंड 1 to 50 squares and 1 to 20 या फिर 1 to 10 आपका क्यूब्स हो जाएगा. ठीक है, क्यूब्स and all those things which I have told you in the previous slides. All those are very important for addition as well. एडिशन में खैर आपके टेबल्स याद नहीं आएंगे. ठीक है, आएंगे, क्यों नहीं आएंगे? क्योंकि देखो इफ 17 plus 17 आपको करने बोला है, ठीक है, इट्स अ वेरी बेसिक एग्जांपल, बट you can definitely do that. 17 into 2, right? That comes out to be what? 34. ठीक है, 17 to 34. Now that's why the tables are very important for you guys. Fine. Squares again. Now अगर मैं AFCAT एग्जामिनेशन की बात करूं या CDS एग्जामिनेशन की बात करूं या SSC CGL की बात करूं, ठीक है, all this ask you the basic level, guys. Basic level of mathematics. Which means basic level of mathematics, that means your elementary mathematics. Elementary mathematics मतलब your
टिल 10th स्टैंडर्ड, टिल 10th स्टैंडर्ड। एडवांस मैथ्स नहीं पूछते हैं, वेक्टर, अलजेब्रा, इंटीग्रेशन, डिफरेंशिएशन, ये सब नहीं आता है कोई भी, जहां तक मैं जानता हूँ, कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में। फाइन, सो यू डोंट हैव टू लाइक गो फॉर टिल देयर। सो इफ यू वांट टू इंक्रीज स्पीड इन योर एलिमेंट्री मैथमेटिक्स गाइज, यू हैव टू टेक केयर ऑफ दोज 4 थिंग्स डेफिनेटली, ठीक है ना। हाउ यू कैन डेवलप नाउ, सी सबसे पहले लाइक आई हेट इट, लाइक आई हैव नेवर यूज्ड कैलकुलेटर। कैलकुलेटर मैंने इंजीनियरिंग में इस्तेमाल की थी बस इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन और बड़े बड़े जब सम्स होते हैं उसके लिए। अदरवाइज व्हेन आई एम सॉल्विंग फॉर माय कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन, बैंग ऑन, आई हैव नेवर यूज्ड कैलकुलेटर बिकॉज मेरे को नहीं पसंद, लाइक आई डोंट वांट टू यूज, बिकॉज द मोमेंट व्हेन आई स्टार्ट यूजिंग इट, it will start creating liability for me. Now how do I say liability is because the moment when I start using calculator for my calculation, what will happen is I will start being dependent on it. I will every time has to cross check. I will lose my confidence कि मेरी calculation जो है वो सही है कि नहीं. That confidence जो confidence है वो आना बहुत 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 जरूरी है, ठीक है ना. How you will get that confidence guys? Confidence आने के लिए आपको ना एक रात में नहीं आता है. It comes with practice, right? It comes with practice. You need to practice and practice and practice more so that you could be assured कि हाँ मैंने जो calculation किया it's 100% right, ठीक है, 100% right. That is the confidence which I want you guys to have in, ठीक है. Also in an examination called Afcat में you have 18 question of mathematics guys, ठीक है. मैथमेटिक्स जो इंक्लूड करता है चैप्टर लाइक सिंप्लीफिकेशन में देयर इज नो प्रोसेस, दैट इज ओनली एक बॉड मास है. अगर आपको बॉड मास पता है तो बाकी सारा कैलकुलेशन पे डिपेंड होता है, ठीक है. नाउ इन एनी सोल्यूशन द स्टार्टिंग स्टेप हैज टू बी लाइक आप जानते होंगे, ठीक है, कैसे सॉल्व करना है. फॉर एग्जांपल प्रॉफिट लॉस हो गया, प्रॉफिट एंड लॉस हो गया, ठीक है, या फिर सिंपल इंटरेस्ट एंड कंपाउंड इंटरेस्ट हो गया. तो ये तो आपको फॉर्मूला सब आते होंगे, लेकिन एंड जो हमको रिजल्ट निकालना है वो बाय द मींस ऑफ कैलकुलेशन ही होता है ना. इफ दैट इज वेयर कैलकुलेशन कम्स वेरी हैंडी, ठीक है. और देखो जैसे सिंप्लीफिकेशन चैप्टर है, ठीक है, सिंप्लीफिकेशन चैप्टर है. सो यू आर गिवन 27 प्लस अंडर रूट 625 माइनस 48 डिवाइड बाय होल डिवाइड बाय 38 समथिंग लाइक दिस. सो ये क्वेश्चन जो है ये बहुत सिंपल, लाइक मोस्ट सिंपलेस्ट क्वेश्चन है, बट इट बिकम्स lengthiest question. Why? Because at this time your calculation comes into play. Calculation, if your calculation is weak, let's say you will take around 3 to 5 minutes to solve this question. If your calculation is fast, you will take say what 1 to 2 minutes. Now you are saving that 1 to 2 minutes for another question which can give you 3 more marks in Afcat kind of examination. And where in this kind of examination even 3 marks is considered as a so it's a very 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 good thing. Fine. So now again, how can you practice? आपने tables learn कर लिया, squares learn कर लिया, ये कर लिया. Now something called as रिवीजन, ठीक है. रिवाइज कैसे करना है आपको? डेली आप काम करते हैं ना, डेली वर्क जो होता है आपका, जैसे आप सुबह उठ रहे हैं, यू आर जस्ट सिटिंग आइडल नॉट डूइंग एनीथिंग. एट दैट टाइम ट्राई टू रिवाइज योर tables or try to like pick any point, say like 38 का स्क्वायर क्या होता है, that is 144, ठीक है. pick any number like say what 21, that is 441 का स्क्वायर होता है, ठीक है. से या आप कैसे भी कुछ भी ऐसे मतलब try to revise everything when you are sitting idle, ठीक है. that is the moment when you are increasing your skills, ठीक है. so when in examination, if in any part it is written 28 into 28, bang on, you know the answer for it. Fine. so that is where I want you to take care of it. so guys, जब आप रिवाइज कर रहे हैं, ठीक है, रिवाइज कैसे करेंगे आप? देखो टेबल्स जो है, टेबल्स आप रिवाइज कैसे करेंगे? पिक आउट लाइक 17 इंटू से व्हाट 17 फाइजा क्या हो जाता है, ठीक है. सो इस 17 फाइजा होता है आपका 17 फाइजा 85, ठीक है, 17 फाइजा 85. एंड जैसे कोई भी आप 18 इंटू से 5 अगेन 18 फाइजा, ये आपका हो जाएगा 90. फाइन. या फिर आप 13 7 ऐसे आप 13 7 191, ठीक है, 91. सो लाइक ऐसे आपके टिप में होने चाहिए सारी चीजें, तब जाके आपको सारी चीजें अच्छे से समझ में आएंगी गाइस. और वहां पर जब आपकी स्पीड बनेगी, और ऑल्सो गाइस यू हैव टू लर्न इट 100% ना.
लाइक देयर इज नो स्कोप ऑफ 99.99% मुझे आता है, आई हैव 0.1% डाउट. नाउ दैट 0.1% कैन कॉस्ट यू द होल क्वेश्चन. ठीक है, क्वेश्चन भी कॉस्ट करेगा, मार्क्स भी कॉस्ट करेगा और टाइम भी कॉस्ट करेगा. ठीक है, विच इज डेफिनेटली नॉट डिजायर्ड. फाइन. सो इसलिए स्टार्ट रिवाइजिंग. ठीक है, रिवाइजिंग, जब आप कुछ नहीं काम कर रहे थे तब रिवाइज करना स्टार्ट करो. फाइन. ऑल्सो डू नॉट, आई रिपीट, डू नॉट लर्न दोस ट्रिक्स. डोंट लर्न ट्रिक्स. ठीक है, ट्रिक्स जो आपके YouTube में लिखा रहता है ना, कि आपके YouTube के थंबनेल में लिखा रहता है एक दिन में आप कैलकुलेशन स्पीड करो, या एक दिन में आप ये ट्रिक्स सीखो. देर इज ये होता है ना कि 104 का स्क्वायर क्या होता है, 104 प्लस 4 करके डिवाइड बाय 100, ऐसे ऐसी कुछ है ना. आई हैव नेवर अप्रोच दिस काइंड ऑफ थिंग्स, क्योंकि यार ये सारी चीजें लर्न करने के लिए आपको आपकी इट्स लाइक अ 2 GB का स्टोरेज आपके दिमाग में, आप भर रहे हो उसमें 10 GB का डेटा. ठीक है, सो एनी हाउ you'll definitely collapse at some time. ठीक है, and also this is not a trick which is used for every cases also, so which I don't want you guys also to consider. अगर आपको 104 का स्क्वायर दे रखा है तो learn it like a 100, learn to solve this question as a 104 का स्क्वायर. now yeah, you can consider कि 104 का स्क्वायर I can do how 100 plus 4 का होल स्क्वायर. ठीक है, 100 का स्क्वायर, see 10,000 plus 4 for the 16 plus 400 800. ठीक है, आप ऐसे कर सकते हैं. ठीक है, 10816 ऐसा, शायद ये सही है गलत है, आई डोंट नो. ठीक है, आप ऐसा ऐसे कर सकते हैं. आप आइडेंटिटी लगा के सॉल्व कर सकते हैं. आइडेंटिटी, ये कौन सी आइडेंटिटी लगाई है मैंने, ये आइडेंटिटी बेसिक a प्लस बी का होल स्क्वायर, जो हम 7th 8th क्लास में पढ़ते हैं. ठीक है, ये आप ऐसे सॉल्व कर सकते हैं, बट नेवर गो फॉर दिस. वो बोलते हैं ना 99 का स्क्वायर. हाँ, 99 का स्क्वायर, अगर आपको 99 का स्क्वायर पूछा है, ठीक है, तो आप यहाँ पर ट्रिक नहीं है ये जो आपको मैं बता रहा हूँ. इट इज लाइक a प्लस बी इंटू ए माइनस बी इज ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर. ठीक है, सो आप 100 माइनस 1 और 100 प्लस 1 ऐसा भी कर सकते हैं. ठीक है, सो रादर ये इस चीज में अप्लाई नहीं होगा डेफिनेटली, बट थिंग इज व्हाट एम आई ट्राइंग टू से यू इज, डू नॉट गो फॉर ट्रिक्स जो आपको ना यूट्यूब में बताते हैं. डोंट लाइक, नेवर एवर क्लिक दैट, क्योंकि कैलकुलेशन को चीजें कर रखी हैं हलवा. ठीक है, उन्होंने कर दिया है बकवास चीजें. ठीक है, दे विल टेल यू कि सिर्फ एक चीज के लिए. नाउ या लर्न करनी है ट्रिक्स ना, ऐसे लर्न करो. नाउ हाउ डू यू लर्न द ट्रिक्स? फॉर एग्जाम्पल 2 2 1 रादर 2 2 4 6 8 into 5 दे रखा है, तो हाउ एम आई गोइंग टू आंसर, लाइक 1 1 2 3 4 0, ये आंसर है मेरा इसका. आप कैसे भी चेक कर लो जाके. ना हाउ डिड आई डू दैट इज 2 2 4 6 8. ठीक है, 5 को मैं क्या लिख सकता हूँ, 10/2. ठीक है, नाउ 10/2, नाउ आई एम गोइंग टू कैलकुलेट. अब मैंने इस नंबर को ना डिवाइड बाय 2 कर देना है, फिर उसके बाद 10 से मल्टीप्लाई कर देना है. देखो क्या, वही तो किया ना मैंने. 2 का हाफ 1, 2 का हाफ 1, 4 का हाफ 2, 6 का हाफ 3, 4 का हाफ 8 का हाफ 4. ठीक है, और इंटू 10 कर दिया मैंने. सो 1 1 2 3 4 0 इज द आंसर. ठीक है, वेयर एज इन एलसीएम कैसे निकालना है, 2 और 4 का एलसीएम हमेशा 4 आएगा, क्योंकि 2 के टेबल में 4 आता है, 4 के टेबल में भी 4 आता है. 2 4 6. ठीक है, तो अभी मैं ना इसमें क्या करूंगा, सबसे बड़ा टेबल लूंगा. एलसीएम निकालना ना होप कि आपने एलसीएम का चैप्टर देखा होगा. ठीक है, ना एलसीएम में ना आई विल लीस्ट कॉमन फैक्टर होता है ना. व्हाट आई विल डू, मैं ना 6 का टेबल, सबसे बड़ा नंबर इज 6, राइट, तो मैं 6 का टेबल लूंगा. ठीक है, मैं चेक करूंगा 6 1 6, क्या 2 के टेबल में आता है 6, आता है. 4 के टेबल में आता है, नहीं आता है. तो मैं नेक्स्ट में जाऊंगा, 6 2 12, 12 2 के टेबल में आता है. 4 के टेबल में आता है. 6 के टेबल में भी आता है, तो 12 इज योर एलसीएम. ऐसी चीज अगर मैं 2 4 6 और 8 और इंक्लूड कर दूं, तो मेरा 8 का टेबल मैं गिनूंगा, 8 16 24 32 40. ठीक है, 8 2 के टेबल में आता है. ठीक है, 8 2 के टेबल में आता है, 4 के टेबल में आता है, 6 के टेबल में नहीं आता. ठीक है, सो कैंसिल, ये कैंसिल हो जाएगा. 16 4 के टेबल में नहीं आता, ये भी कैंसिल. 24 मेरा या तीनों सबके टेबल में आता है, तो 24 बिकम्स माय एलसीएम. ठीक है, सो दिस इज अ शॉर्ट ट्रिक. यू डोंट नीड टू गो कि 2 4 6 8. मेरे को ऐसे करने की जरूरत है. 2 1 2 2 2 3 2 4 2 1 3 2 2 1 3 1, तो 3 2 6 6 2 12 2 2 24. so कितना टाइम लगा मुझे ये सॉल्व करने के लिए, राइट. सो ट्रिक्स लर्न करनी है तो ऐसे लर्न करो. नाउ आई हैव गेन्ड दिस ट्रिक बाय एक्सपीरियंस गाइस, मेरे को किसी ने सिखाया नहीं है, ये एक्सपीरियंस से मिला है. ठीक है, सिमिलर. ठीक है, 5 के लिए मैंने कैसे सीखा है, 5 के लिए मैंने 2 2 4 8 6 3
5 या 1 या 5 या 4 कर दो, इसको मैंने डिवाइड बाय 2 किया है। ये चीजें मेरे को ना एक्सपीरियंस से मिली है, ठीक है। नाउ आई एम टेलिंग यू माय एक्सपीरियंस गाइस, मेक प्रॉपर यूज ऑफ इट, ठीक है, मेक यूज ऑफ इट, मेक यूज ऑफ इट, फाइन। सो विद दैट नोट गाइज आई विल एंड दिस वीडियो। आई होप कि आपने कुछ चीजें गेन की हैं, ठीक है। रिमेंबर, प्रैक्टिस से ही सब कुछ होगा। आप प्रैक्टिस जब तक नहीं करेंगे तब तक आपका कुछ नहीं होने वाला है, फाइन। सो प्रैक्टिस अंटिल यू आर नॉट यू डू नॉट गेट दैट कॉन्फिडेंस कि मुझे कैलकुलेट की अभी जरूरत नहीं है। इफ यू आर न्यू टू दिस चैनल गाइज, सब्सक्राइब टू विनर्स गाइड, ठीक है। एंड ऑल्सो इंस्टाग्राम पे भी विनर्स गाइड को चालू मतलब फॉलो करो, वहां पर भी हम लोग हर रोज क्वेश्चंस पोस्ट करते हैं, ठीक है। वी वर्क वेरी हार्ड फॉर यू गाइज, आई ओनली नीड योर सपोर्ट, ठीक है। सब्सक्राइब करो, लाइक करो और शेयर जरूर करना, ठीक है। सो विद दैट नोट आई विल एंड दिस वीडियो, आई विल मीट यू इन द नेक्स्ट वीडियो, टिल देन टेक केयर, बाय बाय।